पहले बाइक ले आए, फिर यहाँ आके नाश्ता कर लेंगे। आना तो इधर ही। नाश्ता अभी यहीं, नाश्ता ही। हाँ भाई, अभी हम नाश्ता करने जा रहे हैं और शुरुआत हो चुकी है हमारे टूर की। शुरुआत हो चुकी शुरुआत तो ऐसे ही होनी चाहिए, ऐसी घबराहट के साथ में शुरुआत हमारी। पूछो भवानी जी आप ये तो सब ये भाई जोगिंदर सीधा। चलो भाई, और ग्रीनरी पार्क आ गया। हाँ बढ़िया। ये मेजर शैतान सिंह परमवीर चक्र पार्क है।